दूसरी तो नहीं ना किधर पीना? नहीं अम्मी, आपने हमें बताने आप क्या क्या डाल रही हैं। अच्छा जी ठीक है। आया अदरक पड़ी है, अदरक कहाँ है? होने पड़ा एक क्या ये क्या डाल रही हैं? दालचीनी। अच्छा ठीक है। तो ये छोटी इलायची 3-4 3-4 डालने। हाँ 3-4 डालेंगे। मूंग खोल के दो, ये हुई 3, ये होगी 4। तो चलो अभी आ गई बाहर ते भी पा ही लेते हैं 5। ठीक है। तो दालचीनी पड़ गई। अब क्या डाल? ये काली मिर्च है, साबुत नहीं है मेरे पास, तो ये पीसी हुई है। तो वैसे साबुत डालते हैं? हाँ वैसे साबुत डालते हैं। अच्छा ये 3-4 ही डालते, 4-5 ही डालते हैं साबुत। अच्छा ज्यादा नहीं डालते। तो ये अब डालने लगी हूँ मलठी। अच्छा ये पीसी थी तो उसका छिलका जरा जो मोटा मोटा होता है ना, ये देख रहा तो ये वो पीसी हुई है। ये पीसी हुई अलग है ना, तो इसको छाना था ना, तो जो मोटा मोटा निकले ना ऊपर से जो नहीं पीसा। अच्छा ये वो है। ये ज्यादा डाल लिया आपने? नहीं ये पीसी हुई है ना, तो वैसे पीसी हुई ये है। ये भी देख लो। ये नहीं डालना? नहीं ये तो हमने बनाई थी कि चाय में डाले चूंडी एक। अच्छा अच्छा मैं क्या देते हैं मैं कहा तो फिर ये इतनी सारी ना चाय में डाल के पी लें, इससे भी मतलब काफी फर्क पड़ जाता है। तो अब क्या रह गया? अब रह गया अदरक। नाना अबू से बोलने जाके मुझे पानी पीना। ये बस इतना सारा काफी है। ये छिलके समेत डालना? नहीं छिलका तारने लगे। तो ये किस लिए है? ये जो ये नजले जो आता है, और खांसी वगैरह में भी दे सकते हैं। हाँ खांसी वगैरह में भी। तो पीते हुए फिर शहद के साथ पीना है? हाँ इसके अंदर शहद मिलाना है। गुड़ डाल लो, शहद डाल लो, चीनी नहीं डालनी, बस शक्कर डाल लो। अच्छा तो ये रोज पीना है या रोज सुबह शाम पियो तो फिर ज्यादा बेहतर है। तो रात को पी के जरा के ना गर्म हो जाओ, लेट जाओ। ठीक है। ये देखो ऐसे पीस करके पीस के डाल दे। ये पूरा हो गया। अब इसको तो इसको कितनी देर पकाने? अब बाला आ जाएगा, इसको जरा थोड़ा सा कम हो जाएगा पानी, तो फिर ये उतार के छान के पी दे देना। तो शायद साथ घी वो रब जरा पला करेंगे कि शायद डाल के दे देना। अच्छा गुड़ डालना है? तो अभी डाल दो ना साथ। अच्छा शहद डालना है तो बाद में? फिर बाद में जब वो पीने के वास्ते होगा ना तो फिर डालना। अच्छा ये उबाला आ रहा है। आप ना लौंग भी डाल सकती हैं। तो
आपने नहीं डाली लौंग? डालने लगी भूल गई। लगना चाहिए। एक ही? नहीं, ये 2 लौंग डाले बस। अच्छा। अब ये पक जाएगा, जरा 2 3 4 उबाले आ जाएंगे तो बस ठीक है। ठीक है। अच्छा, आपके घर में किसको मसला है? ये मेरे बेटे को मसला है, जीशान को। वो कभी कभी पीता है तो पी ले तो ठीक रहता है, दूसरे तीसरे दिन बाद कहता है कि नहीं माँ मैंने नहीं पीना। ठीक है। तो ये अगर इसके अंदर थोड़ी सी हल्दी भी डाल लें तो वो भी फायदेमंद है। वो तो पीछी होती है ना, वो तो कप में डालनी है ना, ऐसे तो नहीं ना, वो कप में डालनी।